अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ एफएनडी का मल्टीमीडिया स्पीकर का। ये 2.0 चैनल है और मैंने इसे फ्लिपकार्ट से लिया है। इसका प्राइस मुझे पड़ा है लगभग 600 रुपये और आप इसको अमेज़न से भी ले सकते हैं। उसका वहाँ भी 600 रुपये का ही पड़ता है। तो अभी इसका अनबॉक्सिंग करते हैं, उसके बाद फिर साउंड टेस्ट करेंगे। इसका टोटल जो RMS पावर है वो 4 RMS का है और बॉक्स के अंदर उसका कॉन्फर्मेशन हम लेंगे। ये है एफएनडी का 2.0 मल्टीमीडिया स्पीकर। इसका मॉडल है V520 और दिख रहा है ये पूरा सील पैक प्रोडक्ट है जो अमेज़न में मुझे कभी कभी मिलता है, लगभग मिलता ही नहीं। अमेज़न से मैंने जितने भी प्रोडक्ट लिया है अभी तक सब अनबॉक्स्ड, मतलब सील का कोई नामो निशान उसमें नहीं था। तो अभी देखते हैं इसको। ये जैसे दिख रहा है फुल सील पैक है एफएनडी। और इसका RMS दिखाता हूँ आपको। इधर लिखा नहीं है, हाँ लिखा है इधर पे। तो इधर लिखा है 4 वाट RMS जो 2 करके है 1 एम्पियर। तो ये द प्रोडक्ट अच्छा है, अच्छा पैकिंग है और वाओ, काफ़ी अच्छा लुक दिया गया है। अच्छा है, काफ़ी अच्छा है। मैंने और भी कुछ स्पीकर का अनबॉक्सिंग पहले कर चुका हूँ, वो आप मेरे चैनल में जाकर देख सकते हैं। इस तरह के स्पीकर में ज़्यादा कॉर्ड बड़ा नहीं दिया जाता है। देखते हैं इसका कॉर्ड कितना बड़ा दिया गया है। देखने में बहुत अच्छा किया है। मैं इसका थोड़ी दिन बाद मैं और इसी कैटेगरी का और भी जो स्पीकर मैंने ख़रीदा है तो उसका साथ इसका साउंड कंपैरिजन करूँगा। ओके, कॉर्ड लगभग 2 फुट का है, 1 मीटर का कॉर्ड दिया गया है। 3 फीट का, 1 मीटर से कम ही है। अब इसका साउंड टेस्ट करते हैं। अब इसका साउंड टेस्ट करेंगे। और एक बात है जो है, इस प्रोडक्ट में कोई आपको वॉल्यूम का कंट्रोल की नहीं मिलेगा। अब इसका साउंड टेस्ट करते हैं। इसका टॉप वॉल्यूम है ये। सॉरी, shifted upwards to the sky.
इधर एक पैसिव रेडिएटर भी है, साउंड अच्छा है। We crave for knowledge, for in the unknown. Our time has come to find what we once तो ये इसका साउंड टेस्ट था। तो साउंड मुझे काफ़ी अच्छा लगा, और थोड़ी दिन बाद मैं इसका, और मैंने और 2 स्पीकर लिया है इसी रेंज में, एक जेब्रॉनिक का और इंटेक्स का। इसके साथ मैं इसका कंपैरिजन करूँगा। तो साउंड काफ़ी लाउड है और अच्छा लगता है। प्राइस के जो प्राइस टू परफॉर्मेंस रेशियो है तो अच्छा है। और इधर पीछे एक बैस रेडिएटर है, तो ये जो थोड़ा बहुत जो बैस है तो वो थोड़ा बहुत एनहांस करता है, तो अच्छा है। और लुक्स भी काफ़ी अच्छा है, बहुत लुक्स काफ़ी प्रीमियम है। और फिलहाल के लिए इतने ही दोस्तों, थैंक यू देखने के लिए।